आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश चैप्टर 7 क्लास 8। आज की चैप्टर का नाम है हाउ ब्यूटिफुल इज द रेन। आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि कैसे कवि जो है वो बारिश की तारीफें कर रहा होता है कि एक बारिश के थ्रू किस किस को लाइफ में कितनी ज्यादा इजीनेस होती है। एक बारिश के थ्रू हमारा ये जो लोग है जो यहाँ पे रहते हैं, चाहे वो नेचर हो, चाहे वो अर्थ हो, चाहे वो पीपल हो, उनको क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं। How beautiful is the rain after the dust and heat in the broad and fairly street. In the narrow lane, how beautiful is the rain. How it clatters along the roofs like the tramp of the hoofs. How it gushes and struggle out from the throat of the overflowing spouts. यहाँ पे जो पोइट है वो ये कह रहा है कि बारिश कितनी सुंदर होती है। इतने जो ये डस्ट हीट, जो इतनी गर्मी होती है, जैसी बारिश होती है मौसम जो है वो कितना अच्छा हो जाता है। हाँ, जैसी बारिश होती है सबसे पहले वो घरों की छत पे गिरती है और घरों की छत से धीरे धीरे करके नीचे जो जितनी भी मिट्टी होती है, जितनी भी डस्ट होती है, जितना जो रूफ होती है उसको वो और ज्यादा राहत देती है। जो तपती हुई धरती यानी तपती हुई जो जमीन होती है, बारिश होती है वो भी ठंडी हो जाती है। जैसे ही बहुत ही ज्यादा गर्मी में अगर बारिश हो जाए तो रेन के थ्रू यानी बारिश के थ्रू कितनी ही हमें आसानी, कितनी ही हमें अच्छी फीलिंग आती है। Across the window pane, it pours and sweeps in white like a river down the gutter roads. The rain, the welcoming rain. The sick man from his chamber looks at the twists and brooks. He can feel the cool breath of each little pool. His fevered brain and he breathes blessing on the rain. इधर जो पोएट है वो ये कहता है जैसे कि कोई भी इंसान अपनी रूफ या अपनी विंडो के बाहर देखता है जब बारिश होते हुए तो उसे वो बारिश कितनी सुंदर लगती है। अगर कोई इंसान बीमार है और अपने घर में बैठा हुआ है और बारिश को देखते ही वो इतना खुश हो जाता है कि उसके अंदर की जो थकान, उसके अंदर जो जितनी भी बीमारी है जो भी वो उससे ठीक होते हुए वो खुश हो जाता है बारिश को देखते। एक बारिश ऐसी चीज है जो हर एक इंसान को खुश कर देती है। हर एक के अंदर बारिश के लिए इतनी अच्छी फीलिंग है कि वो इतना अच्छा मौसम कर देती है। एक बीमार आदमी को भी वो खुश कर सकती है। He can feel the cool breath each pool. और जैसे अगर कोई बीमार इंसान जिसको बुखार हो रहा है, जो बीमार है, वो बारिश को देख के एक अलग सी ठंडक मिलती है उसके अंदर। His fevered brain and the breathless blessing on the rain. मतलब जो भी उसकी बॉडी जो इतनी थकी हुई, जो बीमार होती है, वो बारिश को देखती इतनी खुश हो जाती है कि वो अपनी सारी बीमारी, अपनी सारी तकलीफ भूल जाता है। From the neighboring school come the boys with more than their wanted noise and commotion, and down the west streets sail their many feet till the teachers pool. तो इसमें क्या होता है कि जैसे जो बच्चे स्कूल जा रहे होते हैं, स्कूल से आते हो, जैसी बारिश देखते हैं वो एक बोट बनाते हैं और बोट बना के उस बारिश में, उस पॉन्ड में जो है वो खेल रहे होते हैं। हर एक को बारिश इतनी अच्छी लगती है, छोटे से छोटा बच्चा हो या बड़े से बड़ा इंसान हो, हर एक को बारिश पसंद होती है। एक जो छोटे बच्चे जो स्कूल आ रहे होते हैं, जो टीचर्स से पढ़ के जो टीचर्स होते हैं इवन उनको भी बारिश पसंद है। जैसे कि हम इसमें देख पा रहे हैं जो बच्चे हैं छोटे छोटे वो बोट बना के बारिश में पॉन्ड में खेल रहे होते हैं। जैसे कि हम सब अपने घरों में जैसी बारिश होती है, छतों में पानी भर जाता है और हम बोट बना के वहां पे बारिश में उससे खेल रहे होते हैं। Engulfs them in its brilliant and turbulent oceans. In the country on every side where far and wide, like a leopard's a tawny spotted hide, stretches the plain to the day, grass and the drain. How welcoming is the rain. तो वह यहाँ पे पोइट कहता है कि जो ये बारिश है जब ये सड़कों पे होती है, जो सड़कों पे जितनी भी धूल मिट्टी, जितनी भी गंदगी होती है सबको साफ कर देते हैं। लोग बारिश को देख के, बारिश सिर्फ गर्मी नहीं हटाती, बारिश से खुशी नहीं देती, वो सफाई भी करती। जितनी भी गंदगी होती है बारिश के थ्रू सब ड्रेन हो जाता है, सब कुछ साफ हो जाता है। कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम हो, किसी का भी मन खराब हो, बीमार हो, सब बारिश को देख के इतनी खुश हो जाते हैं कि वो अपनी लाइफ की सारी प्रॉब्लम्स भूल जाते हैं। In the furrowed land, the talisman and the patient oxen stand, lifting the yoke and chounder head with their dilated nostrils spread. They silently inhale the clover scent and gale. तो यहाँ पे जो पोएट है वो ये कह रहा है कि बारिश जब होती है तो उसके अंदर इतनी अच्छी खुशबू होती है, इतनी कि सब लोग अपना काम दो पल को छोड़ के उसको स्मेल करने लगता है और वो इतनी अच्छी महक आती है उसमें से।
and the vapors that arise from the well-watered and smoking soil for the rest and for after toil. The large and the lustrous eyes seem to thank the Lord more than the men spoken the words. यहाँ पे वो कहते हैं जब बारिश होती है, जब मिट्टी गीली होती है, उसके अंदर से इतनी अच्छी खुशबू आती है, वो पूरे में फैल जाती है थोड़े ही टाइम में. सब उस गीली मिट्टी को खुशबू को स्मेल करते हुए कहते हैं कितनी अच्छी खुशबू और धन्यवाद भगवान जी बारिश करने के लिए. Near at hand, from under the shattering trees, the farmer sees his fortune and the fields of grain as they bend their tops to the numberless breath drops on the innocent rain. He counts it as no sin that he sees the thread in only his own thrift and gain. अब यहाँ पे जो पोएट है वो यही कह रहे हैं एक बारिश से सिर्फ मजे नहीं आते, सिर्फ बच्चे खेलने में सबको खुशी नहीं देता, वो अच्छी स्मेल नहीं देता, बल्कि जो फार्मर्स जो अपनी क्रॉप्स कर रहे होते हैं उनको इतनी ज्यादा खुशी होती है बारिश देके कि अब जो हमारी जो क्रॉप है वो अच्छा फ्रूट्स देगी, अच्छे पल्सेस होंगे, ग्रेन्स होगी, हमारे जो खेती बाड़ी है वो बहुत अच्छी होगी और अब हमें इन फ्यूचर अच्छा प्रॉफिट होगा. तो बारिश से एक फार्मर भी बहुत ज्यादा खुश होता है. ठीक है बच्चों, अब हम अगली क्लास में नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे. थैंक यू.